लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। ओएमजी, भारी बारिश के तूफान ने मचा दिया उत्तराखंड में भयंकर कहर। ये लोग आ गए जबरदस्त दहशत में। मौसम विभाग की चेतावनी के अनुसार कई जगहों पर भारी बारिश ने अपना कहर ढाया है। इससे कई जगहों पर जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया। लेकिन उत्तराखंड में बारिश ने जमकर तबाही मचाई है। शहर में चारों तरफ पानी ही पानी हो गई और कई स्थानों की दीवारें टूटकर गिर गई, जिससे काफी नुकसान हो गया। भारी बारिश के चलते कैरवान गांव में संपर्क मार्ग टूटने से वाहनों की आवाजाही पूरी तरह से ठप हो गई और रिस्पना नदी के किनारे रहने वाले लोगों के लिए ये बारिश एक डर लेकर आई। उन लोगों ने पूरी रात दहशत में गुजारी। नगर निगम के दावों की पोल भी खुल गई। बारिश से ईसले हॉल, सर्वे चौक, जीएमएस रोड, शिमला बाईपास, रेलवे स्टेशन, महाराजा अग्रसेन चौक, पंचपुरी कॉलोनी, बलवीर रोड बस्ती, ऋषि विहार, वाणी विहार, अहोईवाला समेत तमाम मुख्य सड़कों पर पानी भर गया। इसी तरह कांवली रोड, शास्त्री नगर आदि जगहों पर जलभराव की स्थिति रही। किशन नगर, संजय कॉलोनी, भगत सिंह कॉलोनी, नई बस्ती, चंदर रोड, नेमी रोड, डीएल रोड समेत अधिकतर जगहों पर लोगों के घरों में करीब 3 से 6 फीट पानी भरने से काफी सामान खराब हो गया। मनोज क्लिनिक में पेड़ गिरने की वजह से यातायात बाधित रहा। अधिकतर नाले बारिश के पानी से जलमग्न हो गए। अगर नालों की सफाई नहीं की गई तो स्थिति और खराब हो सकती है। नालों में सफाई न होने की वजह से कई घरों में पानी भर गया। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के अग्निशमन दल के 12 जवानों ने अग्निशमन निरीक्षक ए खान के निर्देशन में पानी निकाला।